के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है नो आउटगोइंग साउंड। कहने का मतलब हुआ कि मेरा आवाज़ दूसरे के पास नहीं जा रहा, अगले का आवाज़ हमें सुनाई दे रहा लेकिन मेरा आवाज़ उसके पास नहीं जा रहा। इस तरह के प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले हम लोग मोबाइल को खोलेंगे। खोलने के बाद मदरबोर्ड में माइक्रोफोन की जांच करेंगे। तो माइक्रोफोन आजकल डिजिटल भी आ चुका है। पहले का जो माइक्रोफोन था वो तार वाला था। तार वाला माइक्रोफोन को हम जरा से दिखा रहे हैं, खोल के दिखाते हैं। लाइट गरम गरम किया है, को खोलते हैं क्योंकि कोई भी सर्किट में लगा हुआ कनेक्ट पार्ट्स सही चेक नहीं किया जा सकता है, इसलिए उसे सर्किट से अलग किया जाता है। यह है माइक्रोफोन, जिसके बोलते तार दिया हुआ चाइना माइक, ठीक है। इसमें एक वायर ब्लैक और एक वायर रेड होता है। ब्लैक को हम लोग नेगेटिव और रेड को पॉजिटिव बोलते हैं। इसे मल्टीमीटर द्वारा मापने के लिए मल्टीमीटर को इंटू 100, अगर आपके पास एनालॉग मीटर है तो इंटू 100 ohms के रेंज पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद मीटर के काले तार को माइक के लाल तार पर रखेंगे इस तरह, और मीटर के लाल तार को माइक के काले तार पर रखेंगे। इससे मीटर थोड़ा सा रीडिंग दिखाएगा। मीटर दिख रहा है। अब इसे कंफर्म करने के लिए कि इस माइक से साउंड जाएगा कि नहीं, इसके लिए हम लोग माइक के सामने जोर से फूकेंगे। फूकने से अगर मीटर का कांटा हिलता है तो इसका मतलब माइक सही है, अगर नहीं हिलता है तो माइक खराब है। आप लोग देख सकते हैं कि माइक का कांटा फूकने पर हिल रहा है, दिखाई दे रहा तो देखो। तो इस तरह माइक जो है 100% सही है। इस माइक से साउंड जाएगा। अगर माइक ठीक है फिर भी साउंड नहीं जा रहा है तो इसके लिए हम लोग माइक का जो लाइन होता है, माइक का जो ट्रैक होता है, उस माइक के ट्रैक को हम लोग चेक करते हैं। तो माइक का यहाँ पर जो टिप्स है, जहाँ पर माइक सोल्डिंग किया गया था, इसको हम लोग माइक टिप्स बोलते हैं। तो इस टिप्स का कंटिन्यूटी हम लोग चेक करेंगे। चेक करना स्टार्ट हो गया सर। मीटर को उसी रेंज पर रखेंगे, यानी कि इंटू 100 ohms रेंज पर, और माइक का जो टिप्स है दोनों, उसके बीच के कंटिन्यूटी को हम लोग चेक करेंगे। इसके लिए टिप्स के दोनों तरफ हम टच करेंगे मीटर को। मीटर अगर हिलता है तो लाइन ठीक होगा, और नहीं हिलता है तो इसका मतलब कोई लाइन कटा हुआ है। ये हिल नहीं रहा। इसके बाद मैं इसे चेंज करता हूँ। हाथ बदलने के बाद भी अगर ये शो नहीं करता है तो इसका मतलब लाइन कटा हुआ। क्यों कटा हुआ, अब इसको समझना ज़रूरी है कि हमने मेन बोर्ड से इसे डिस्कनेक्ट करके रखा है। अब मैं मेन बोर्ड में उस पत्ता को कनेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद अभी आपने देखा कि यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं है। फिर से मैं दिखा रहा हूँ एक बार, कोई कनेक्शन नहीं है। इसके बाद मैं मेन केबल को बोर्ड के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। कनेक्ट करने के बाद फिर से मैं चेक करता हूँ। देखो इस बार इस पर कनेक्शन आ गया, ठीक है ना, एक तरफ से। और हाथ बदलने के बाद दूसरी तरफ से, तो दोनों तरफ से हमें कनेक्शन मिल रहा है। इसका मतलब है कि माइक का जो लाइन है, माइक का जो ट्रैक है, वो भी सही है। तो इस तरह माइक अगर हम बदल दें तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो नहीं बनाओ।